بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. آج کل بعض ایسے امور رونما ہو رہے ہیں جو کہ قیامت کی نشانیوں میں سے بھی ہیں اور ہمارے بنی آدم کے گناہوں کا نتیجہ بھی ہیں. ابھی کل کی بات ہے کہ ایران میں بڑا زوردار زلزلہ آیا جس کے نتیجہ میں نہ صرف مرکز زلزلہ ایران بلکہ خلیجی ریاستیں اور یہ مبارک مملکت سعودیہ عربیہ جو کہ بلد حرمین شریفین ہے اس میں بھی اس کے جھٹکے محسوس کیے گئے. بلکہ آپ کے علم میں ہوگا کہ جبیل میں بہت ساری بلڈنگوں کو خالی کروا لیا گیا تھا اور لوگوں میں خوف، لوگوں میں ایک ہراس، ایک بے چینی پیدا ہو گئی اور یہ خوف و ہراس اور یہ بے چینی اس معمولی سے زلزلے کے نتیجہ میں آئی. جبکہ اللہ رب العزت نے جس زلزلے کا تذکرہ سورۃ الحج کے شروع میں فرمایا ہے وہ ہے قیامت کا زلزلہ. اس زلزلہ کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہے یا ایہا الناس، اے لوگو، ایمان والے نہیں کہا، مسلمانوں نہیں کہا، بلکہ فرمایا اے لوگو اتقوا ربکم، اپنے رب سے ڈر جاؤ، اپنے اعمال کو صحیح کر لو، اپنے رب سے ڈر جاؤ. ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، قیامت کا زلزلہ بہت ہی عظیم چیز ہے. وہ ان موجودہ زلزلوں کی طرح معمولی سا نہیں ہوگا بلکہ بہت ہی عظیم. اور کتنا عظیم ہوگا؟ یوم ترونہا تذہل کل امر، یوم ترونہا تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت. دودھ پلانے والی عورت اپنے بچے کو دودھ پلانا بھول جائے گی. جن دنوں ماں بچے کو دودھ پلا رہی ہوتی ہے ان دنوں ماں کا اپنے بچے کے ساتھ انتہائی قریبی تعلق ہوتا ہے. بڑا ہو کر بچہ باہر نکل گیا، کھیلنے کے لیے چلا گیا، حالات بدل جاتے ہیں، لیکن ایام رضاعت میں ماں کا ہر وقت دھیان بچے پر، اور بچہ ذرا آواز نکالے ماں فوراً اسے چھاتی سے لگا لیتی ہے اور دودھ پلانا شروع کر دیتی ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وہ دن ایسا ہوگا یوم ترونہا، جس دن کہ تم دیکھو گے تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت، ہر دودھ پلانے والی عورت اپنے بچے کو دودھ پلانا بھول جائے گی. وتضع کل ذات حمل حملہا، جتنی بھی حمل والی عورتیں ہیں، پریگننٹ عورتیں اپنے حمل کو گرا دیں گی. اتنا خوف، اتنا ڈر، اتنا ہراس ہوگا، حمل والی عورتوں کے حمل گر جائیں گے. وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَى، اور تم دیکھو گے کہ لوگ شاید پاگل ہیں، لوگ نشے کی حالت میں ہیں، لوگوں کو اپنا کوئی ہوش نہیں. وَمَا هُمْ بِسُكَارَى، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے، وہ بے ہوش نشے سے نہیں. وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيد، اللہ کا عذاب ہی اتنا سخت ہوگا
कि उन्हें कोई होश नहीं होगा, किस तरफ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कहां जाना है कोई पता नहीं। पागलों की तरह उसी खौफ व हरास में इधर उधर सर मारते फिर रहे होंगे। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसका मंजर जो हमारे सामने बयान फरमाया है, 30वें सिपारे की एक नहीं कई सूरतों में आसमान लपेट दिया जाएगा, सूरज खत्म कर दिया जाएगा, सितारे नहीं होंगे, चांद नहीं होगा, हर चीज को अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने कब्जे में ले लेगा, अपने हाथ में कब्जे में लेकर फरमाएगा ऐन अल जब्बारून। आज कहां हैं जो दुनिया में बड़े बड़े नारे मारते हैं कि हम जैसा कोई नहीं, आज कहां हैं? आज अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएगा कि मेरे सिवा कोई जब्बार नहीं है। अब कोई जगह ऐसी नजर नहीं आ रही कि ये हमारा घर है, ये हमारा शहर है, ये हमारा ठिकाना है, जाना कहां है। उस दिन जबकि पहाड़ों को अल्लाह रब्बुल इज्जत रुई के गालों की तरह उड़ा रहा होगा, रुई के गालों की तरह पहाड़ उड़ रहे होंगे, और इंसानों का हाल क्या होगा, कल फराशिल मबसूस, जिस तरह के रोशनी पर परवाने घूमते हैं, उन परवानों को पता नहीं कि हमने कहां जाना है, क्या करना है, उस तरह इंसानों की हालत हो जाएगी। पहाड़ रुई के गालों की तरह उड़ रहे होंगे, इंसान को कोई होश नहीं होगा, बल्कि वो ऐसे लगेगा कि जैसे नशा किए हुए है, किसी नशे की हालत में है। वमा हुम बिसुकारा, अल्लाह ने फरमाया कि वो नशे में नहीं होंगे, वलाकिन्ना अज़ाब अल्लाह शदीद, लेकिन अल्लाह का अजाब ही इतना सख्त है कि उनको यहां तक ले आया। ये आज का जलजला उस जलजला के मुकाबला में बिल्कुल कुछ नहीं, लेकिन पूरी खलीज, उधर पाकिस्तान, हिंदुस्तान के कुछ हिस्से इस छोटे से झटके के साथ हल गए। और कल की खबर सुना, किसी ने बताया था कि पाकिस्तान में कुछ मौतें भी हुई, पाकिस्तान में इसी जलजला के नतीजा में 6 या 7 आदमी भी कहीं मारे गए हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी मौत को शहादत की मौत कबूल फरमाए। ये जलजले हमारे अपने गुनाहों का नतीजा है। कुरान करीम में सूरह रूम आयत नंबर 41, कुरान की 31वीं सूरत रूम आयत 41, अल्लाह ने फरमाया है ज़हर अल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अदिन्नास, बर्रो बहर में जितना फसाद है, बर्रो बर में जो कुछ ये हालात हम देख रहे हैं, सैलाब हैं, जलजले हैं, तूफान हैं, ये किसका नतीजा है? बिमा कसबत अदिन्नास, लोगों के अपने हाथों की कमाई, लोगों के करतूतों का नतीजा, लोगों के गुनाहों का अंजाम। आज दुनिया में गुनाह जिस अंदाज से हो रहा है वो आपसे किसी से पोशीदा नहीं है। इंसान को गुनाह करने के बाद जर्रा भर परेशानी नहीं, गुनाह को सरंजाम देने के बाद उस पर कतअन कोई पशमानी नजर नहीं आती। सहाबा कराम के जमाना गुनाह हो गया चैन नहीं, औरत भागती फिर रही है, यार सल्लल्लाह मुझे पाक कर दीजिए। मर्द भागते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ गया, यार सल्लल्लाह हलाक हो गया, मुझे पाक कर दीजिए। और आज गुनाह करने के बाद अगले गुनाह के लिए तैयार बैठे। जब इंसान की हालत यह हो जाएगी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की मखलूकात उसके हाथ में है, जब चाहता है कुन कहता है फयकून तो हो जाता है। वो इस जमीन को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ठहराया हुआ है, कुरान करीम में मौजूद है वल जिबाला अरसाहा, इस जमीन को अल्लाह ने हमारे लिए जाय करार बनाया, हमारी रोजी का मकाम बनाया, हमारी रिहाइश का मौका बनाया, और इसमें पहाड़ गाड़ दिए ताकि ये हिलने ना पाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम फरमाया कि जमीन को हिलने से रोकने के लिए हमने पहाड़ों को मेखों की शक्ल में, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहाड़ों की मेखें लगाकर जमीन को हलने से रोका। और हमारे लोग इसको हलाए चले जा रहे हैं, हलाए चले जा रहे हैं, कहते हैं कि साल में पूरे का पूरा एक चक्कर काट लेते। आप अंदाजा कर सकते हैं कि घूमने फिरने वाली चक्कर खाने वाली चीज के ऊपर रिहाइश मुमकिन है?
साइंसदान कह रहे हैं कि जमीन घूमती है, सूरज के गिर्द घूमती है, चांद घूमता है, चांद सूरज अल्लाह ने कुरान में फरमाया घूमते हैं, हमारा ईमान है। सिर इस जमीन के बारे में फरमाया कि हमने पहाड़ों की मेघें ठोक कर इसको हिलने से बंद कर दिया, ये हिले नहीं और मेरे बंदे इस पर सुकून से रह सके। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहाड़ ठोंक कर जमीन को हिलने से रोका हुआ है, लेकिन वो जब चाहता है जमीन को थोड़ा सा हुक्म देता है कि जरा थोड़ा सा हल्के दिखाओ, और ये नतीजा निकलता है जो छोटे से झटके के नतीजा में आपके सामने आया। इस दुनिया में बड़ी ताकतवर कौमें आईं जिन्होंने पहाड़ों को खोदकर उसके अंदर अपने मकान बनाए। मदायन साले आपके सामने है, तबूक के पास अल उला मुहाफजा में मदायन साले है। आप वहां जाके मंजर देखें कि वहां कौन सी कौम बसती थी, इतने सख्त लोहे की तरह पहाड़ और उनके अंदर पूरे पूरे मकान खोदे हुए हैं, बनाए हुए हैं। लेकिन जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जलजला भेजा, उनके मकान गिरे नहीं क्योंकि पूरे का पूरा पहाड़ है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मकान नहीं गिराए, लेकिन उनका हाल क्या हो गया कि अल्लम यगनौ फीहा, गोया के कभी इन मकानों में आकर कोई रहा ही नहीं, बिल्कुल तबाह बर्बाद और नेस्त तो नाबूद कर दिया उन्हें। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कौम शुएब पर जलजला भेजा और कौम शुएब पर जलजला के नतीजा में कुरान करीम ने वही अल्फाज फअसबहू फी दारहिम जासमीन कअल्लम यगनौ फीहा, वो अपने घरों में सर के बल ऊंधे पड़े हो गए और यूं लगा कि यहां कभी कोई जिंदा आदमी बसा ही नहीं था। अल्लाह रब्बुल इज्जत जब किसी कौम को उसके गुनाहों के नतीजा में पकड़ने के लिए आता है, और कौम शुएब के गुनाहों में से एक मशहूर गुनाह कौन सा था, नाप तोल में कमी बेश। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम में पूरी सूरत सूरतुल मुतफ़िफ़ीन नाजिल फरमाई, वैलुल मुतफ़िफ़ीन, नाप तोल में कमी बेशी करने वालों के लिए हलाकत है, बर्बादी है। लेकिन हमारी मार्केट में नाप में भी तोल में भी कमी भी और बेशी भी, लेने के पैमाने और देने के पैमाने और, नापें तो कम तोलें तो कम। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कौम शुएब को नाप तोल की कमी बेशी के नतीजा में तबाह बर्बाद करके रख दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत की मखलूकात हैं, जब चाहता है किसी चीज़ को हुक्म देता है वो अपनी ताकत दिखा देती है। आपको मालूम है कि दुनिया का सबसे बड़ा मुतकब्बर जिसने कहा कि मैं रब हूं, और दुनिया का एक अजीम इंसान जो अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरिश्तादा हजरत इब्राहिम खलील हैं, उसके मुकाबले में जो आके खड़ा हुआ नमरूद, जिसने आसमान पर कमंदें डालने की कोशिशें की, तीर तक चलवाए ऊपर को, कहा कि हम इब्राहिम के रब को मार देंगे। नतीजा क्या हुआ, अल्लाह की मखलूकात में से, अल्लाह के जयूश में से, अल्लाह के लश्करों में से एक छोटा सा सिपाही, कोई बहुत बड़ी फौज नहीं आई। नमरूद की हलाकत का सबब क्या बना था, मच्छर का दाना। आप अंदाजा करें कि अल्लाह के लश्करों में से एक छोटा सा दाना नाक के जरिए दिमाग में बैठ गया, बकिया उम्र जूते खाते खाते उसकी गुजर गई, और जूते खाने के नतीजा में बिल आखिर वो मर गया। अल्लाह रब्बुल इज्जत जब चाहता है किसी को पकड़ने के लिए आता है तो अपने किसी छोटे से सिपाही को हुक्म देता है, वो काम कर दिखाता है। और ये पहाड़, ये दरिया, ये समुंदर, ये हर चीज़ उसके हुक्म के ताबे हैं। इंसान के सिवा और जिन के सिवा कोई चीज़ उसके हुक्मों की नाफरमानी नहीं करती। ये जिन्नो इंस ही हैं दोनों, कि ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के अहकाम की नाफरमानी करने से बाज नहीं आते, वरना फरिश्ते जो अल्लाह रब्बुल इज्जत की बहुत बड़ी मखलूक हैं और बहुत ही ताकतवर मखलूक हैं। अल्लाह ने फरमाया है ला यासून अल्लाह मा अमरहुम, अल्लाह ने उन्हें जो हुक्म दे दिया है उसमें जर्रा बराबर सरे मुंह कतन नाफरमानी नहीं करते। वयफलून मा युमरून, अल्लाह जो उन्हें हुक्म देता है वही सर अंजाम देते हैं। इंसान के गुनाहों के नतीजा में ये चीजें आती हैं, और आज हम देख रहे हैं
کہ کہیں زلزلے، کہیں طوفان، کہیں کچھ اور کہیں کچھ، اللہ رب العزت نے ہمارے لیے یہ بھی ایک آزمائش بنائی ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ زلزلہ ایک طرح کی نعمت ہے، زلزلہ ایک طرح کی نعمت ہے۔ نعمت کیا ہے؟ کل زلزلہ آیا، ایران، پاکستان، خلیجی ممالک، انڈیا، جہاں جہاں اس کے اثرات محسوس ہوئے، کم از کم لوگوں کے دل میں یہ آیا کہ اس زمین کا کوئی رب بھی ہے، ہمارا کوئی خالق و مالک ہے، ہمیں کوئی واپس پلٹانے پر قادر ہے۔ ہر شخص کے دل میں اللہ کا تصور ضرور آیا کہ یا رب یہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ زلزلہ آنے پر کبھی یہ تو کوئی نہیں کہتا کہ ہمارے بادشاہ یہ کیا ہو رہا ہے، وہ کہتے ہیں یا اللہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ اس زلزلہ کے نتیجہ میں اللہ کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، اس بات کو علامہ ابن قیم نے فرمایا کہ یہ بھی ایک نعمت ہے۔ تباہی ہوتی ہے، بلڈنگیں گرتی ہیں، انسان مرتے ہیں، نقصانات بہت ہوتے ہیں، لیکن دوسرا پہلو اس میں یہ ہے کہ اللہ کا خوف بھی دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔ لوگوں کے دلوں میں خوف آ جاتا ہے، لوگ ڈرنا شروع ہو جاتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان زلزلوں کو قیامت کی نشانی کے طور پر ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے، صحیح بخاری شریف میں حدیث موجود ہے، لا تقوم ساعۃ حتی یقبض العلم، اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ علم کو اللہ واپس اپنے قبضے میں نہ لے لے، اور اللہ علم کو اپنے قبضے میں اس طرح نہیں لے گا کہ دلوں سے علم چھین لے گا، بلکہ اللہ علم کو اپنے قبضے میں اس طرح لے گا کہ وہ علماء کو اٹھا دے گا۔ علماء کرام فوت ہو جائیں گے، بڑے بڑے علماء ختم ہوتے جائیں گے، جو کچھ بھی نہیں وہ اندھوں میں کانا راجہ بنا فتوے دے رہا ہے، یہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے، جاہل لوگ بڑے بڑے منصب پہ بیٹھ جائیں گے، فتوے دینے شروع کر دیں گے، اور وہ وقت بھی آ گیا۔ بڑے بڑے علماء ایک ایک کر کے مرتے جا رہے ہیں، اب ٹیکسی ڈرائیور بھی فتویٰ دیتا ہے، تندور والا بھی فتویٰ دیتا ہے۔ آپ کو تعجب ہوگا کہ حج کے موقع پر، حج کے موضوع پر ہر شخص مفتی نظر آ رہا ہے۔ آپ نے جدہ سے گاڑی میں بیٹھنا ہے، جا رہے ہیں مکہ شریف، مسائل حج پہ ٹیکسی والا گفتگو کر رہا ہے، لیموزین والا گفتگو، سارے فتوے دے، یہ کر لو، وہ کر لو، یہاں سے احرام باندھ لو، وہاں سے باندھ لو۔ اللہ رب العزت نے قیامت کی نشانیوں میں سے یہ نشانی بنائی ہے کہ اہل علم کو اللہ اٹھا لے گا اور جاہل لوگ فتویٰ دینا شروع ہوں گے، اور وہ وقت بھی آ گیا۔ چند ایک نشانیاں باقی ہیں جو قیامت کی ہیں، چند ایک، امام مہدی کا ظہور، عیسیٰ علیہ السلام کا نزول، اور مغرب سے سورج کا طلوع ہونا۔ اب وقت بہت قریب آ گیا ہے، بڑی بڑی ساری نشانیوں میں سے نشانیاں پوری ہوتی جا رہی ہیں۔ دوسری نشانی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کے حدیث میں یہ بیان فرمائی، وَتَكْثُرُ الزَّلَازِلِ، زلزلے بہت آئیں گے، اور ابھی وہ سلسلہ ہو گیا ہے۔ کبھی کبھار زلزلہ سنا جایا کرتا تھا، اب زلزلہ، یہاں زلزلہ، وہاں زلزلہ، اس ملک میں زلزلہ، اور لوگوں نے یہ بھی اندازہ لگا لیا، کوئی نیچے پلیٹیں ہوتی ہیں، وہ پلیٹیں ہلتی ہیں زمین، کوئی کہہ رہا ہے کہ زمین سانس لیتی ہے۔ اللہ رب العزت نے جب کسی مخلوق کو حکم دیا کہ یہ کرو، وہ کرتی ہے، وہ پلیٹیں ہوں وہ نہ ہوں، وہ سانس لے وہ نہ لے، اللہ رب العزت نے جماعت میں بھی یہ احساس پیدا کر رکھا ہے۔ اور اللہ کی تسبیح پوری کائنات کی ہر چیز بیان کرتی ہے، لہٰذا ہمیں اس میں پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں ہے کہ یہ زلزلہ کیسے آتا ہے، اللہ رب العزت لاتا ہے، زلزلہ آ جاتا ہے۔ تیسری نشانی یہ ہے، وَيَتَقَارَبُ الزَّمَان، زمانہ قریب ہو جائے گا، اور آج زمانہ قریب ہو چکا ہے۔ جن کی 50-60 سال سے زیادہ عمر ہے، وہ اندازہ کر لیں کہ جب ہوش سنبھالا تھا، سال گزرنے میں بڑا وقت لگتا تھا، اور آج کل سال شروع ہوتا ہے، آج ختم ہو رہا ہے۔ ایک تنہا ابھی کل لی تھی، نئی تنہا لینے کا وقت آ گیا۔ اس طرف سے تو بڑا مزہ لگتا ہے کہ کل تنہا لائی آج، لیکن اخراجات بھی ساتھ اسی طرح ہیں، اور اس کے ساتھ ہی موت کا، اگر اپنی عمر کا اندازہ کریں، اگر کسی کی عمر 80 سال 90 سال ہے تو وہ ایسے گزرتی جا رہی ہے جیسے 8-10 سال تھی۔ وَيَتَقَارَبُ الزَّمَان، اور زمانہ قریب ہو جائے گا، اور دوسرے معنوں میں زمانہ اتنا قریب ہو چکا ہے کہ پوری دنیا کو آپ ایک جگہ بیٹھ کے اس کی خبریں جمع کر سکتے ہیں، معلومات لے سکتے ہیں،
पूरी दुनिया को आज ग्लोबल विलेज करार दे दिया गया कि ये एक ग्लोबल करिया है, विलेज है, छोटा सा गांव है, अब तो ग्लोबल हाउस कहना चाहिए, विलेज भी बड़ा होता है। आज दुनिया को कंप्यूटर ने और सैटेलाइट ने ग्लोबल हाउस, बल्कि ग्लोबल रूम कहिए, कमरे में बैठ के सारी दुनिया से आर पार की खबरें, वयतखारबु ज़मान, अल्लाह ज़माने को बहुत करीब कर देगा, वा तज़हरुल फितन, फितने रूनमा होंगे, दुनिया फितनों से आज भरी हुई है और आपके सामने है, वयकसुरुल हरज, वयकसुरुल हरज, और कत्ल आम हो जाएगा। ये थोड़ा अरसा पहले भी मैं यहाँ जिक्र कर रहा था कि कभी शुरू में हम अपने बचपन में सुना करते थे कि ये लाल रंग की आंधी आई है, ये कहीं कत्ल हुआ है। कभी कभार आंधी आती, वो लाल रंग नज़र आता शाम के वक्त, ख़ास तौर पर असर के बाद, तो कहा जाता जी यहाँ आज कहीं ना कहीं कत्ल हुआ है। अब आंधी तो नहीं आती, लेकिन कत्ल होते ही रहते हैं हर शहर में, हर गांव में। आप अंदाज़ा कर ले अपने मुल्कों में, यहाँ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है, सऊदी अरब है, शरीयत की बरकत है, हमारे मुल्कों में घर से सब्ज़ी लेने जाएं वापस आने की तवक्को नहीं, आएंगे नहीं आएंगे। ख़ास तौर पर कराची, कराची के हालात हमेशा ऐसे रहते हैं, जाते हुए एक आदमी मोटरसाइकिल सवार आया, एक छींटा मारा, कितने लोगों को ले गया कोई नहीं जानता, कितने मर गए। घर से लोग दफ्तर में जाते हैं, वापसी पे लाश आ रही है। घर में लोग काम से निकले, वापसी की कोई तवक्को नहीं कि आएंगे नहीं आएंगे। वयकसुर हरज, कत्लो गारत आम हो जाएगी, और वो कत्लो गारत भी अब आम हो चुकी है। हत्ता यकसुरुल माल फयफीज, यहाँ तक के माल भी आम हो जाएगा और बहने लगेगा। हो चुका या नहीं? आप किसी भी मुल्क में अंदाज़ा करके देख लें कि आज माल की कसरत, इतनी दौलत है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लोगों को दे रखी है जिसका कोई शुमार नहीं। ये क़यामत की निशानियों में एक निशानी है। और सुनन तिर्मिज़ी में है, इज़ा ज़हरत अल-क़ीनात वल-मआज़िफ़ वशुरिबतिल ख़ुमूर, जब शराबें आम पी जाने लगेंगी, मौसीकी और गाना आम सुना जाने लगेगा और गाने वालियाँ आम हो जाएंगी, तो समझो कि क़यामत अब करीब आ गई है। और सुनन कुबरा बैहकी और मुसन्नफ़ इब्ने अबी शैबा में सफ़िया बिनते अबी उबैद बयान करती हैं, ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु अला अहदे उमर, हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में ज़लज़ला आया। हमारे ज़माने में तो आते ही जा रहे हैं ना, किसकी गिनती करें कहाँ आया कब आया। हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में ज़लज़ला आया, उन्होंने कहा कि लोगो अपने आमाल को संवार लो, नहीं तो मैं तुम्हारे दरमियान में नहीं रहूँगा, मैं इस शहर को छोड़ के निकल जाऊँ। मतलब ये कि तुम लोग गुनाहों में बढ़ रहे हो, अपने आप को गुनाहों से रोक लो, अपने अमाल को संवार लो, नहीं तो मैं तुम्हें छोड़कर कहीं दूसरे इलाके में चला जाऊँगा। ये हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु है। फरमाया लक़द अजल तुम अहदस तुम लक़द अजल तुम लाइन आदत ला अखरुजन मिन बैन ज़हरानी को, अगर दोबारा मेरे यहाँ तुम्हारे दरमियान होते हुए ज़लज़ला आया तो कहते हैं कि मैं तुम्हें छोड़कर यहाँ से निकल जाऊँगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में ज़लज़ला आया तो उन्होंने कहा, ऐ लोगो, तुम्हारा रब तुमसे रजू इल्लाह, गुनाहों को छोड़ने और उसकी तरफ रजू करने का मुतालबा कर रहा है, गुनाहों को छोड़ दो। जब जब भी ज़लज़ला आया, अल्लाह के बंदों ने महसूस किया कि दुनिया में गुनाह आम हो गए हैं और हुक्म दिया कि गुनाहों को छोड़ दो, लेकिन आज सूरत हाल ऐसी बन चुकी है कि गुनाह ही गुनाह, कदम कदम पर गुनाह और हर जगह गुनाह। सूरह शूरा आयत नंबर 30 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है, वमा असाबकुम मिन मुसीबा फबिमा कसबत अईदीकुम वयाफ़ुअन कसीर, जितनी भी मुसीबतें इस वक्त आपके सामने, आप उनमें मुबतला हो रहे हैं, आपके सामने मुसीबतें आ रही हैं, उन सब का सबब बिमा कसबत अईदीकुम, जो तुम्हारे अपने हाथों की कमाई, तुम्हारे अपने करतूतों का नतीजा है। वयाफ़ु अन कसीर, और अल्लाह तो तुम्हारे बेशुमार गुनाहों को माफ़ करता रहता है। तुम्हारे हर गुनाह के नतीजा में अल्लाह तुम्हें नहीं पकड़ता, बल्कि
किसी गुनाह के नतीजा में छोटी मोटी सजा देता है, वह याफू अन कसीर, और बकसरत गुनाहों को तो अल्लाह ताला माफ ही कर देता है। और उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी बादल देखते, इज़ा रआ गैमन, जब कभी आप बादल देखते या कोई और ऐसी निशानी देखते तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक मुतगैर हो जाता, आंधी के आसार नज़र आते, बादल के आसार नज़र आते, आप दुआएं मांगा करते कि या अल्लाह ये बादल रहमत का बादल हो, ये बारिश बरसे तो रहमत की बारिश हो, कहीं हमारे लिए अजाब बन के ना आ जाए। सही बुखारी शरीफ में ये हदीस मौजूद है कि आप फौरी तौर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ रजू किया करते थे। आपके अहद मुबारक में चाँद को ग्रहण लगी, सूरज ग्रहण और चाँद ग्रहण का वाक़या मशहूर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में ये हुआ तो सही बुखारी शरीफ के अल्फाज हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये किसी की मौत और किसी की हयात का नतीजा नहीं है। इत्तेफाक से उस दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरजंदे अर्जुमंद हज़रत इब्राहिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फौत हुए थे, ग्रहण लग गया। लोगों ने कहा कि देखो नबी का बेटा फौत हुआ है तो आसमानी सैयारे भी उसके गम में शरीक। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात पहुंची तो आप फौरन तशरीफ़ लाए, मस्जिद में ऐलान करवाया कि लोगों इकट्ठे हो जाओ। लोग इकट्ठे हुए, फरमाया इन शम्स वल क़मर आयतान मिन आयातिल्लाह ला यनखसिफान लिमौत अहदिन वला लिहयात। ऐ लोगो, ये आसमान और ये सूरज अल्लाह की निशानियाँ, उसकी मखलूकात, ये दुनिया में किसी के मरने या किसी के जीने से इनको ग्रहण नहीं लगता। लेकिन फरमाया कि जब ग्रहण लगे तो फौरी तौर पर मस्जिद की तरफ आया करो, अल्लाह का जिक्र किया करो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन चीज़ों को भेजता है, युखव्विफु बिहा इबादहु, अल्लाह अपने बंदों को डराना चाहता है कि बंदे गुनाहों को छोड़ दें, डर जाएं और पलट आएं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में एक जगह नहीं जा बजा इरशाद फरमाया है वमा यद्दक्करु इल्ला उलुल अलबाब, इन चीज़ों से डरते तो सिर्फ वो हैं जो अकल वाले हैं। और अकल वाले जब डरते हैं तो इस तरह की निशानियाँ देखकर अपने गिरेबान में झांकते हैं कि आज हमारे अमल कैसे हैं, हम क्या कर रहे हैं, हम क्या सरंजाम दे रहे हैं। जब ये सूरत हाल आ जाती है तो फिर उनका रुजू अल्लाह की तरफ हो जाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन फितनों को, इन अजाबों को अपने बंदों से कम कर देता है। ये हर एतबार से हमारे लिए अच्छा है। अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह की बात सही हदीस में ये बात मौजूद है, हज़रत सुहैब इब्ने सिनान रूमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी सल्लम के सहाबा में से, बाद सहाबा आपके मालूम है बाहर के मुल्कों से आए हुए, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो हबशा से आए, हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फारस से, ईरान से आए, कोई हबशा से, कोई फारस से, कोई ईरान से, और हज़रत सुहैब रूमी, सुहैब बिन सिनान रूमी रज़ी अल्लाह अन्हो वो रूम से आए, वो इस हदीस के रावी हैं। सही मुस्लिम में ये हदीस मौजूद है, अजबन ले अमर मोमिन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाह माते हैं कि मोमन का मामला भी अजीब है, मोमल का मामला भी अजीब है। इन्ना अमरहु कुल्लहु खैर, इसका मामला हमेशा खैर पर ही नतीजा खैर, इसके मामला का नतीजा हमेशा खैर ही निकलता है। वलैसा ज़ालिका लिअहदिन इल्ला लिमोमिन, और ये सिर्फ मोमन के लिए होता है। फरमाया इन असाबतु ज़र्रा, अगर इसे कोई तकलीफ पहुंचती है सबरा, तो ये सब्र करता है, वहुवा खैरुल लहू, और ये सब्र करना उसके लिए बेहतरी है। सब्र का नतीजा कशायश है, सब्र का नतीजा अल्लाह उसका साथ देता है। इन अल्लाह में असाबरीन, व इन असाबत हुसर्रा शकर, अगर कभी इसको खुशी मिलती है तो शुक्र अदा करता है, फहुवा खैरुल लहू, वो उसके लिए बेहतर है। फरमाया कि मोमन के दोनों तरह के, कभी तकलीफ़ आ जाए तब भी, कभी नेमत मिले तब भी, हर एतबार में मोमन को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अजर व सवाब का ही मुहैया करता है। अगर जलजले आ रहे हैं, तूफ़ान आ रहे हैं, आंधियाँ आ रही हैं, तो अपने गरीबान की तरफ झांकें, गरीबान में मुँह डालें और देखें कि हम आजकल क्या कर रहे हैं और ये सारा कुछ क्यों हो रहा है। अगर हम ये सिलसिला अपनाएंगे तो इंशाअल्लाह अल-अज़ीज़ हमारे अमल भी अच्छे हो जाएंगे।
اور پھر ہمیں ان مصیبتوں سے اللہ محفوظ بھی رکھے گا۔ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا، صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے، کہتی ہیں کہ مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے شوہر ابو سلمہ کے فوت ہونے پر دعا سکھلائی اور فرمایا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون کہو، اور ساتھ ہی یہ بات کہو، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیر منہا، واخلف لی خیر منہا یا واخلف لی خیر منہا، اے اللہ اس مصیبت سے مجھے نجات دلا اور جو مصیبت کے نتیجہ میں مجھ سے چھینا ہے اس سے بہتر مجھے عطا فرما۔ دعا میں نے مانگی، سنی، سمجھی، یاد کی، مانگنا بھی شروع کی، لیکن میں نے سوچا کہ مجھے ابو سلمہ سے اچھا شوہر کہاں ملے گا؟ ابو سلمہ جس کے ساتھ میں نے عمر گزاری ہے، میرے لیے انتہائی خوشگوار زندگی کا ثابت، میرا ساتھی، اس سے اچھا شوہر مجھے کہاں ملے گا؟ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں دعا کرنے کا، دعا کر رہی ہوں۔ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی دعا کا نتیجہ یہ ہوا کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نکاح میں لے لیا۔ دنیا کا سب سے عظیم ترین انسان اللہ نے ام سلمہ رضی اللہ عنہ کا شوہر بنا دیا۔ اللہ سے دعا مانگیں، اللہ رب العزت دعائیں سنتا ہے، اور اگر کسی کو کوئی مصیبت، کوئی مشکل آ جائے تو وہ اللہم اجرنی فی انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ صرف تکلیف اور مصیبت چاہے کوئی بھی ہو، جو ہمارے یہاں سلسلہ بنا ہوا ہے نا، ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی مر جائے تب جا کے ہی یہ کلمات کہنا ہے، صرف موت پر، حالانکہ مصیبت چھوٹی بڑی کوئی بھی آئے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے، اور ساتھ ہی اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیر منہا، اللہ یقیناً اس مصیبت کے نتیجہ میں جو کھویا ہوگا اللہ اسے بہتر دوبارہ عطا فرمائے گا۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو صحیح معنوں میں پکا اور سچا مسلمان بنائے۔ یہ جو نشانیاں ہیں اللہ کی، اللہ تعالی ہمیں ان نشانیوں سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے اعمال کی اصلاح کی توفیق سے نوازے، اور اللہ رب العزت اسلامی ممالک جہاں جہاں مسلمان بستے ہیں، خاص طور پر اسلامی مالک کو اللہ رب العزت ان زلزلوں، ان مصیبتوں، ان عذابوں سے محفوظ رکھے۔ اللہ رب العزت شام کے مسلمانوں کی مصیبت کو دور فرمائے، اللہ رب العزت ان کو آزادی اور ان کو سکون و اطمینان مہیا فرمائے، اور ان کے جو لوگ مر رہے ہیں اللہ رب العزت ان کی موت کو شہادت کی موت عطا فرمائے۔ لکھا ہے کہ اہلیہ عامر سعید ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں، دعا فرمائے کہ اللہ رب العزت ان کی اہلیہ کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے۔ میں ایک آفس میں کام کرتا ہوں، مالک کہتا ہے کہ میری غیر موجودگی میں آفس میں کیا ہو رہا ہے اس کی مجھے پل پل کی رپورٹ دو، کیا میرے لیے یہ کرنا صحیح ہے؟ یہ آپ کو سی آئی ڈی میں داخلہ دلانا چاہتا ہے۔ اگر سی آئی ڈی میں باقاعدہ گورنمنٹ کی طرف سے یہ ڈیوٹی ملے تو پھر تو ہے ڈیوٹی، اور یہ کام کمپنیوں میں اپنے مالکوں کے لیے کرنا یہ جائز نہیں ہے، وہ تجسس بلا وجہ کی ایک دوسرے کی کوتاہیوں کو پکڑنا یہ روا نہیں ہے، لہذا معذرت کیجیے اپنے باس سے کہ یہ کام آپ مجھ سے نہ لیں۔ البتہ گورنمنٹ نے سرکاری، مثال کے طور پر یہاں گورنمنٹ ہے، گورنمنٹ کو اپنے ملک کا نظم و نسق صحیح رکھنے کے لیے، لوگوں پہ نظر رکھنے کے لیے کچھ لوگ مقرر کیے ہوتے ہیں، اس ادارے کے بغیر آپ سمجھتے ہیں کہ کام بھی نہیں چل سکتا۔ اس ادارے میں ایک آدمی کام کرتا ہے، وہ ذمہ داری سے صرف جائز طریقے سے یہ تجسس کرے تو کوئی حرج نہیں، لیکن یہ کہ اپنی دشمنیاں نکالنے کے لیے جہاں جہاں کہیں اس نے اپنا کنڈی لگا رکھی ہے صرف وہیں پکڑتا ہے، وہ پھر ناجائز ہو جائے گا۔ جائز طریقہ سے اگر حکومت کی طرف سے یہ ڈیوٹی ملتی ہے تو بات الگ ہے، اور اگر کسی نے ایسے کہہ دیا پر ذرا اس پہ نظر رکھو تو یہ جائز نہیں ہے، وہ نظر اپنے گھر پہ رکھے، اپنے آپ پہ رکھے۔ بیت اللہ یعنی اللہ کا گھر، لیکن اللہ وہاں نہیں رہتا تو کیا رہتا ہے؟ کیا آپ کہاں چلے گئے ہیں اتنی جلدی میں؟ یہ مسجد بیت اللہ ہے یا نہیں؟ مسجد بھی بیت اللہ ہے، وہ بھی بیت اللہ ہے، اللہ مسجدیں اللہ کے گھر ہیں، اور اللہ کہاں رہتا ہے؟ اللہ علی العرش،
अल्लाह अपने अर्श पर रहता है, लेकिन आपका घर यहाँ एक है, मैं एक मिसाल छोटी सी देता हूँ, और आपका इंडिया पाकिस्तान में भी घर है या नहीं? जब आप आजकल वहाँ नहीं आप रह रहे तो फिर वहाँ क्या रहता है? आप तो अपने ही सिर्फ समझ लें तो काफ़ी है। अल्लाह तो पूरी कायनात का खालिक मालिक, उसकी निगाह में कायनात का ज़र्रा ज़र्रा हर चीज़ उसकी निगाह में है, फिर आपको इतना परेशान होने में क्या बात है कि बैतुल्ला में कुछ रहता नहीं? बैतुल्ला अंदर से खाली है, उसके अंदर कोई चीज़ नहीं है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसे अपना घर करार दिया है, लिहाजा वो अल्लाह का घर है। इसको मान लेने में आपका कोई नुकसान नहीं है, ईमान मजबूत हो जाएगा इंशाल्लाह। जब मस्जिद में दाखिल हों तो वक्त कम हो तो सुन्नत मुअक्कदा अदा करूँ या दो रकत तहियतुल मस्जिद? अगर आप सुन्नत मुअक्कदा अदा करेंगे और तहियतुल मस्जिद के लिए वक्त नहीं मिलेगा तो आपकी तहियतुल मस्जिद उसी में आ जाएगी। मुअक्कदा सुनते हैं, दो फजर की आपने पढ़ ली, तहियतुल मस्जिद उसमें आ गया। अगर वुजू करके घर से सुन्नतें पढ़ के आप मस्जिद में आते हैं, वक्त है तो दो रकतें पढ़ लीजिए, ये तहियतुल मस्जिद जायज़ है। लेकिन अगर मस्जिद में आके दो रकतें तहियतुल मस्जिद और दो रकतें सुन्नत मुअक्कदा पढ़ना चाहेंगे तो उसकी इजाज़त नहीं है, सिर्फ दो रकतें मस्जिद में आके पढ़ी जा सकती हैं, चाहे तहियतुल मस्जिद अगर घर में सुनते पढ़ के आए, और अगर मस्जिद में सुनते पढ़नी है तो सिर्फ सुनते, उसी में तहियतुल मस्जिद जो है वो शामिल हो जाएगी। नात शरीफ पढ़ना और उसका अहतमाम करना कैसा है? कोई हर्ज नहीं, नात शरीफ पढ़ना अच्छा है, उसके लिए जलसे जुलूस बड़े बड़े इज्तिमात करना ये साबित नहीं है, लेकिन आप लोग यहाँ मौजूद हैं, एक अच्छा नात खान मौजूद है, और उसकी नात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके मकाम से बुलंद नहीं करती। ला तत्रुनी कमा अतरत नसारा ईसा इब्न मरियम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही हदीस में मना फरमाया है कि मुझे मेरे मकाम से बुलंद ना करो जिस तरह के ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम को उनके मकाम से बुलंद कर दिया था। अल्लाह का बेटा बना दिया ना, अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह का बेटा बना दिया। हमारे यहाँ भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तार कुल बनाने वाली पार्टी बहुत बड़ी है। कहते हैं कि कायनात में जो कुछ है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्ज़ी से आप जो चाहें करें कर सकते हैं। अपना बेटा अपने हाथों में जान तोड़ता हुआ नज़र आ रहा है, सहाबा किराम ने आपको रोते हुए देखा, रो रहे हैं, बच्चे से मुखातिब होकर कह रहे हैं कि बेटा तेरे जाने का, सही बुखारी शरीफ में अल्फाज मौजूद हैं, इन्ना बेफिराक का या इब्राहिम लमहजुनून, हमें तेरे जाने का बहुत गम है। लेकिन बेटे को रोक लिया, मरने से बचा लिया, बेटा हाथों में जान दे गया, ये है मुख्तार कुल का आलम। लेकिन हमारे इतने अड़े हुए हैं मौलवी पढ़े लिखे कर, नबी मुख्तार कुल, अगर इस किस्म की नातें पढ़ना है तो बिल्कुल नाजायज़। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके मकाम से बुलंद करके दिखाना ये कतअन मना है, नाजायज़ है। ऐसी मस्जिद में तो क्या, इसी जंगल में भी नात नहीं पढ़नी चाहिए, क्योंकि ये गुनाह है, नाजायज़। अब कहते हैं कि इस नात की इब्तदा कहाँ से हुई? कुछ लोग साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु का वाक़िया बयान करते हैं, क्या ये सही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उनसे नात सुनी थी? मेरी मालूमात के मुताबिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हसान बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु को ये हुक्म दिया करते थे कि ए हसान, मुशरिकीन मक्का मेरी हजू कर रहे हैं, यानी मेरी बुराई बयान कर रहे हैं, तू उनकी मेरी तरफ से उनका जवाब दे। और साथ ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तू उनका जवाब दे, जिब्राइल अल्लाह की तरफ से तेरी मदद के लिए आए, जिब्राइल को अल्लाह तेरी मदद के लिए भेजे, तू मेरी तरफ से दिफा कर। हज़रत हसान बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु को ये हुक्म दिया जाया करता था, और हज़रत हसान बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु का जो दीवान है वो आज मौजूद है, छप चुका है, उनके अशार का मजमुआ मौजूद है। अगर जमात सानी हो रही है और इमाम के आगे सुतरा है और कोई शख्स सामने से गुजरना चाह रहा है तो क्या वो गुजर सकता है या उससे बचकर रास्ता बनाए? इमाम के आगे सुतरा है और किसी दूसरे आदमी को, जैसे दूसरी जमात खड़ी हो गई, पहली जमात के लोगों को अब निकलना है, इमाम के आगे सुतरा है तो उस जगह से आगे आप गुज़र सकते हैं, मुक्तदियों के आगे से भी गुज़र सकते हैं, इमाम के सुतरे को छोड़कर पीछे से भी आप गुज़र सकते हैं। इमाम के जो मीटर या डेढ़ मीटर दरमियान में जो जगह है इमाम और सुतरे के, उसके दरमियान से ना गुजरें, आगे से गुज़र सकते हैं, जायज़ है।
اور امام سترا ہے مقتدیوں کا. یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ ہر ہر مقتدی کے سامنے تو سترا نہیں ہوگا نا, امام کے سامنے سترا ہے, امام کے سامنے سے گزر کے سترے کے پیچھے سے امام مقتدیوں کا سترا ہے, باقی مقتدیوں کے آگے سے بھی آپ گزر کر باہر نکل جائیں کوئی حرج نہیں, لیکن نمازی ایک کھڑا ہے اور آپ اس کے سامنے سے بھی گزرتے چلے جا رہے ہیں, یہ جائز نہیں ہے. سترے کی حالت میں گزرا جا سکتا ہے. گھر کے ایک فرد یعنی مرد, اگر گھر کا ایک فرد یعنی مرد قربانی کر رہا ہے تو کیا اس میں اس کی بیوی بچے بھی شریک ہوں گے؟ یقیناً اس کے بیوی بچے, حتیٰ کہ اگر اکٹھے رہتے ہوئے اس کے ماں باپ ساتھ ہیں تو بیوی بچے ماں باپ سارے اس قربانی میں شامل ہیں, اور اگر کسی کو اللہ توفیق دے اور وہ دو چار قربانیاں دیتا ہے تو جائز ہے, لیکن ایک قربانی پورے گھر کے افراد کی طرف سے کافی ہو جائے گی, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے علی کل اہل بیت فی کل عام اضحیہ, ہر گھر والوں پر ہر سال میں ایک قربانی ہے. ایک قربانی واجب ہے, اس سے زیادہ اگر آپ قربانی کرتے ہیں تو آپ کا ثواب بڑھے گا لیکن وجوب میں وہ نہیں آئے گی. اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی توفیق دے.